बेटा अपने पापा की जेब से 200 रुपए लेके आना। मम्मी मैं चोरी करूँ? हाँ। तो इसमें मेरा क्या फायदा होगा? 50 रुपए तू रख लेना। हाँ तो ठीक है, लेकिन मैं फंस गया तो? मैं हूँ ना। मम्मी कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होगा ना? तुझे मुझ पर भरोसा नहीं है? मम्मी सिर्फ आप ही पे तो भरोसा है। हाँ तो जा। हाँ मम्मी। अजी सुनती हो? क्या हुआ? ये नालायक मेरी जेब से पैसा चोरी कर रहा है। क्या क्या क्या? मम्मी इतना क्या ओवर एक्टिंग कर रही हैं? तू इतनी नीच हरकत करेगा? मुझे तुझसे ये उम्मीद नहीं थी।